अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हबीब रिपेयरिंग इलेक्ट्रॉनिक्स में खुशामदीद। आज आपकी खिदमत में लेके आए हैं ये एक टेप रिकॉर्डर है जो इसमें साउंड का प्रॉब्लम है। ये हमारे एक दोस्त मुहतरम लेके आए हैं जो इसमें मोटर का प्रॉब्लम है। तो अभी हम इंशाल्लाह आज रिपेयर करके बताएंगे। अभी हम चलाएंगे इसको ताकि इसका आवाज़ आप सुन सके। देख रिकॉर्डिंग में जो है ये कैसेट लग जाता है, ये कैसेट हम डाल देंगे इसके अंदर, ठीक है। ये आप देखिए, ठीक है। ये फिलिप्स कंपनी का है, डबल स्पीकर वाला। इसको आज आपके सामने हम से अश्क आँखों में भर रहे हैं, वफा के मोती इन आंसुओं में बिखर रहे हैं। बताए कैसे के हाल क्या है सनम हमारा, तुम्हारे हमने खोला है इसको। ये हो गया, ये टेप रिकॉर्डिंग, ये इसका ट्रांसफार्मर है। ये यहाँ से बिजली क्रॉस करते हैं यहाँ पे, यहाँ से आता है इस मशीन के अंदर, ठीक है। ये दोस्तों इस टेप रिकॉर्डर में जो है मोटर का प्रॉब्लम था। हमने मोटर दूसरा लगा दिया CCW वाला। तो इसको अभी हम फिटिंग करेंगे। फिटिंग करने के बाद इसका साउंड सुनेंगे। पहले वाला साउंड भी आप सबने सुना था, नया वाला साउंड भी हम सब सुनेंगे। आपके सामने इसको प्ले करेंगे, नया साउंड सुनेंगे, इंशाल्लाह क्लियर होगा, क्लियर साउंड आएगा। तू क्या है ये भी आज जब गौर से तुझे देखा, हम गलत थे कहीं ये मान लिया, हम गलत थे कहीं ये मान लिया। तेरी हर भूल में कहीं शायद हम भी शामिल हैं, गुनहगारों से अब छुपाने को अपना कुछ ना रहा, जख्म दिखने लगे जरा। दोस्तों कैसेट की दूसरी साइड प्ले करेंगे, दूसरी साइड भी हम सुनेंगे। दूसरी साइड की आवाज़ कैसी होगी, कैसेट की दूसरी साइड प्ले करेंगे। बता दे तन्हाई क्यों मिले इश्क में, पर रहती बड़ी बेकरार, कोई कैसे जिए यार बिन, अनजाने में दीवानों से होती है ये खता, मंजिल मिलेगी कब कैसे किसको यहाँ है पता।